બાંધકામ કરતા લોકો પાસે માથાભારે તત્ત્વખંડણી રૂપે રૂપિયા માંગતા હોવાનો અનેક બનાવ સાંભળવા મળતા હોય છે જેમાં માથાભારે તત્ત્વ બાંધકામો કરવા હોય તો રૂપિયા આપવા પડશે કહી ધાક ધમકી આપતા હોવાનો વધુ એક બનાવ લીંબાઈ વિસ્તારમાં જુનેટ ખાટીક નામના હિસ્સો લગાવ્યો છે લીંબાઈએ તૃષ્તમ પાર્ક વિસ્તારમાં રહેતા જુનેટ ખાટીક રહેવા માટે ઘર બનાવી રહ્યો છે જેને લઈ સ્થાનિક માથાભારીની છબી ધરાવતા ઈસમો દ્વારા રૂપિયા માંગતાઓનો આક્ષેપ કર્યો છે

मेरे से बार बार ये लोग धमकी दे के पैसे मांगते हैं पहले भी डेढ़ लाख रुपए लिए इन्होंने मेरे से और बार बार मेरे को टॉर्चर करते, करते काम बंद कर दे ये कर दे वसीम पार्सल का भाई नूरा और वसीम पार्सल फिर बाद में टुकड़ू भाई वो भी मेरे को परेशान करता है ज़बरदस्ती के पैसे मांगते हैं भाई मेरे को धंधा करेंगे निम्बायत में तो मेरे को पैसे देना पड़ेगे ऐसी धमकी देते हैं मुझे बार बार पैसे मांगते हैं ऐसे मानसिक त्रास देते हैं साहब पैसे मांगते हैं दूसरा कुछ नहीं करते पैसे दे हमारे को तो काम करना होता है बनाव को आपने में की है। अभी मैंने कमिश्नर भी। नहीं उनको नहीं किया मिले हुए रहते हैं इसके लिए उनका मेरे को डर लगा इसके लिए मैंने नहीं दिया मैंने कमिश्नर अर्जी दिया कि यहाँ से दूंगा तो वहाँ जाएगी और मुझे फरियाद किया है यही मैंने लिखा हुआ है कि ये मेरे को हैरान करते हैं मानसिक सराह देते हैं और मेरे को दो तीन बार ये लोगों ने मारा है भाई मारते है मेरे को वाले बुला के ये लोग पुलिस के पास से ये बोलता कि मेरे को न्याय दिलाओ और ये लोगों से मेरे को छुटकारा आपको जब मारा कंप्लेंट पिलाओं नहीं साहब ये बोलते हैं कि मैं आज तो आज अर्जी कर देगा छूट जाएगा हम लोग आज नहीं तो कल तू तो वापस आ जाएगा तेरे को रहना है धंधा करना है ना तेरे को अभी मैं मेरे दुकान के पीछे रह रहा हूँ अभी मैं संतोषी नगर से मैंने वहाँ से फिनाइल पिया था और वहाँ से यहाँ आया हम सिविल में आप एडमिट किया और आज मेरे को थोड़ा अच्छा लगा तो मैंने आपको ये बुला के